स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube चैनल मेडिसिन कॉर्नर में। दोस्तों आज हम आपके सामने लेकर आए हैं एक कफ सिरप जिसका नाम है टोरेक्स। आपने आमतौर पर टीवी पर भी इसका ऐड देखा होगा। ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही कारगर होता है। इसके कंपोजिशन के बारे में, इसकी MRP के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया है, और साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये टोरेक्स कफ सिरप जो है ये टॉर्क फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है और 100 ml की ये पैकिंग है। 100 ml के पैक में आता है और इसकी 100 ml की पैकिंग की जो MRP है दोस्तों वो 99 रुपीज़ है। दोस्तों अगर इसके फॉर्मूले की बात, कंपोजिशन की बात अगर हम करें तो दोस्तों इसमें इन्होंने डाइफेनिड्रामाइन, टर्पिन, हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट इन ए फ्लेवर्ड मेथोलेटेड सिरपी बेस, ये इसका कंपोजिशन है। और किस किस क्वांटिटी में ये इन्होंने कंपोजिशन डाला है ये भी इन्होंने दिया है। इसमें दोस्तों जैसे हाइड्रोक्लोराइड इन्होंने डाला है 12.5 mg, टर्पिन इन्होंने डाला है 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड डाला है इन्होंने 125 mg, सोडियम सिट्रेट इन्होंने डाला है 55 mg। दोस्तों ये मेंथोल फ्लेवर में आता है, आप इसको ऐसे भी मान सकते हैं कि मेंथोल फ्लेवर में आता है ये। जैसे अक्सर कफ सिरप को पीने के बाद गला कड़वा हो जाता है, तो इसमें ये दिक्कत नहीं है, ये गले को मेंथोल रखता है। और दोस्तों इस कंपनी का कहना यह है कि इसने लिखा हुआ भी है अलविदा खांसी। इसको इस्तेमाल करने के बाद आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे कि ये ड्राई कफ के लिए है, ये स्पुटम वाले कफ के लिए नहीं है। इन्होंने यहाँ पर इसकी इंडिकेशंस भी दी हैं, कौन इसे इस्तेमाल कर सकता है, कौन इसे ले सकता है। ये ड्राई कफ में लिया जाता है, स्मोकर्स कफ भी इसे बोला जाता है। जो लोग स्मोक करते हैं उनके गले में अक्सर खराश रहती है, ड्राई रहता है उनका गला, तो उनके लिए बहुत कारगर है। और क्रोनिक कफ अगर किसी को है, किसी को पुराना कफ है, काफ़ी समय से वो खांसी का शिकार है, तो उसको भी ये आराम पहुंचा सकता है। और पोस्ट सर्जिकल कफ, किसी की सर्जरी हुई है उसके बाद उसको खांसी हो जाती है, तो ये उसमें भी काफ़ी कारगर है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा रिव्यू टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर कुछ सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद दोस्तों।